वो पानी नहीं पी सकते आप। वो गंदा पानी है। आपको अच्छा पानी पीना है ना? हैं? तुम कितना भी चालाकी कर लो, उधर नहीं पी सकते हो। गंदा पानी है वो। ये क्या है? ये क्या सूंघ रहे हो? ईगो, ईगो, नो, नो, ईगो, नो। ओए, ओए, क्या? क्या सोच रहे हो? क्या सोच रहे हो? क्या सोच रहे हो ईगो? तुम उसका बातें सुन रहे हो, वो फोन पे बात कर रहे तो तुम बातें सुन रहे हो। तुम ऐसा हो गया दूसरे का बात सुनना, कान में देवाल पे कान लगा के। हैं? ऐसे कैसे? तुम गंदा बच्चा हो गया। तुम चुगली करोगे क्या? हम्म? तुम यहाँ पे बात कर रहे हो, तुम यहाँ पे बात सुन रहे हो। पूरा दुनिया छोड़ के तुम इधर सोने आया हो। ये गलत बात है ईगो, बहुत गलत बात है। देखो कैसे कान खड़ा कर रहे बात कर रहे तो। किसको कंप्लेन करोगे? किसको कंप्लेन करोगे ईगो? बताओ, किसको? बताओ, बताओ। बॉस को? पापा को? हैं? पापा को करोगे? Bathroom kali